सब्सक्राइब कीजिए टेक्नो दुनिया चैनल को और इस बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, टेक्नो दुनिया में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप सब कैसे, उम्मीद है आप सब लोग अच्छे होंगे। अगर आप एक एमआई यूज़र है तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, क्योंकि अगर आपके सेट में कुछ प्रॉब्लम आ जाए, 1 साल का जो वारंटी रहता है उसके अंदर अगर आपके सेट में कुछ प्रॉब्लम आ जाए तब आप बहुत ही दिक्कत की सामना करना पड़ता है। जैसे करके कि आपको सर्विस सेंटर का रेस लगाना पड़ता है, उसमें इस डेट उस डेट इस महीना उस महीना करके बोलते ही है, और आपका जो डिवाइस है वो तैयार होके नहीं आता है। ठीक है, तब आप बहुत ही परेशान हो जाते हैं, कब आपका डिवाइस हाथ में आएगा, कब आपका एमआई डिवाइस का जो पार्ट्स है तो कब ठीक हो जाएगा, कब आपका हाथ में आ जाएगा। बार बार आपको सर्विसिंग सेंटर में जाना पड़ता है और बहुत ही दिक्कत की सामना करना पड़ता है। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। इसमें मैं कुछ Xiaomi एमआई ने इंडिया यूज़र के लिए एक नया तरीका ढूंढा है, जिसके मदद चलते आप बहुत ही आसान तरीके से ऑनलाइन आप सर्विसिंग सेंटर पे जो डिटेल्स है, कब तक आपका फ़ोन ठीक होगा, आपका फ़ोन किस सिचुएशन में कब तक आपके हाथ में आएंगे, सब अभी ऑनलाइन चेक कर पाएंगे। ठीक है, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहे। तो चलिए इसको देख लेते हैं। और अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि बिल्कुल भी फ्री है और आगे चल के आप लोगों का इसी तरह का टिप्स टिक्स लेटेस्ट न्यूज़ अनबॉक्सिंग के बारे में सबसे पहले पता चले। एमआई ने उसके एमआई इंडियन यूज़र के लिए नया एक तरीका ढूंढ लिया है। जो अगर आपका Xiaomi का सेट 1 साल के वारंटी के अंदर कुछ ख़राब हो जाता है, तब सर्विसिंग सेंटर के देने के बाद बहुत ही आपको दिक्कतें की सामना करना पड़ता है। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। ऑनलाइन स्टेप बताऊंगा जिसके मदद से आप ट्रैक कर पाएंगे आपका सेट कब आपके हाथ में आएंगे और कब उसका डिलीवरी होगा और कब वो ठीक होकर आपके पास आएगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, किस प्रोसेस से आप ऑनलाइन चेक करेंगे। बेसिकली एक वेबसाइट है, तो उस वेबसाइट को आपको जाना पड़ेगा। उस वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा। देखिए, वेबसाइट का इंटरफेस कुछ इस तरह से आता है। अब यहाँ पे देख सकते हैं सर्विस ऑर्डर स्टेटस, ट्रैक योर डिवाइस स्टेटस। ठीक है, तो इस तरह से कुछ वेबसाइट है, तो आप देख पाएंगे। तो इसका लिंक मैं आपको यहाँ पे वेबसाइट भी एक बार दिखा देता हूँ, www.mi.com/in/repair status। ठीक है, तो इस तरह से इसका वेबसाइट है, तो डिस्क्रिप्शन लिंक में इसका लिंक भी दे दूंगा। उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, अगर आपका सेट खराब हो चुका है, आप सर्विसिंग सेंटर पे दे के आ चुके हैं, उसके बाद बहुत दिन हो गया, अभी तक उसका कोई आता पता नहीं है, कब ठीक होगा आपको पता नहीं है, तो ऑनलाइन आप चेक करते रहे। उसके बाद जब आपका सेट रिपेयर होकर मतलब तैयार हो जाएगा, तब आप यहाँ से देख के अब वहाँ से सर्विसिंग सेंटर पर जाके आपका सेट लेके आ सकते हैं। तो मैं आप लोगों को एक डेमो दिखा देता हूँ। सिंपल अभी यहाँ पे देखिए, इस तरह से एक फॉर्म है, तो इस फॉर्म को आपको फिलअप करना पड़ेगा। फॉर्म में क्या है कि फर्स्ट और सेकंड 2 वाला कॉलम है। ठीक है, फर्स्ट कॉलम में क्या बोल रहा है कि एंटर कॉन्टैक्ट डिटेल्स, और फिर ऑर्डर नंबर, और फिर सर्विस नंबर, या फिर आईएमआई नंबर और सीरियल नंबर। ये 4-5 तरीके से कोई भी एक को यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा। ठीक है, उसके बाद कॉन्फर्म कर दीजिए, तो आपको रजिस्टर मोबाइल नंबर पे ओटीपी आ जाएगा। जब आप सर्विसिंग सेंटर पे गए थे, तब वहाँ पे आप क्या किए थे कि आपका जो रिसीव कॉपी दिया था उसमें आपका जो मोबाइल नंबर दिए थे आप वहाँ पे, तो उस मोबाइल नंबर पे आपको ओटीपी आ जाएगा। ठीक है, तो मैं बेसिकली एक सिंपल तौर पे आप लोगों को दिखा देता हूँ किस तरह से काम करता है। सिंपल यहाँ पे एंटर कॉन्टैक्ट डिटेल्स पे मैंने जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स वहाँ पे गया था, तो मैंने बहुत दिन पहले की बात कर रहा हूँ, तो तब मैंने गया था, तब वहाँ पे दे के आ रहा हूँ। तो वो कॉन्टैक्ट डिटेल्स में यहाँ पे डाल के आप लोगों को एग्जाम्पल के तौर पर दिखा देता हूँ, तो आप भी करके देख सकते हैं अगर आपका सेट एमआई का सर्विसिंग सेंटर में पड़ा हुआ है तो। ठीक है, तो कॉन्टैक्ट डिटेल्स में मेरा मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। तो उससे देख सकते हैं मेरा मोबाइल नंबर डाल दे। उसके बाद सिंपल यहाँ पे जो कन्फर्म है, तो कन्फर्म के ऊपर एक बार क्लिक कर देंगे तो मेरा मोबाइल नंबर पे ओटीपी आ जाएगा। ठीक है, तो मैं कन्फर्म कर देता हूँ। ये देखिए, ओटीपी रिसीव योर फोन नंबर पे ओटीपी आ जाएगा। देखिए, मेरा मोबाइल पे ओटीपी भी आ चुका है, तो मैं ओटीपी को मैं सिंपल यहाँ पे डाल के आप लोगों को दिखा देता हूँ मेरा सर्विस स्टेटस क्या है। और दोस्तों, मैसेज में आप लोगों को एक बार चेक करके दिखा देता हूँ मैसेज किस तरह से आया है। यहाँ पे देखिए, हाई प्लीज एंटर योर ओटीपी टू नो योर सर्विस ऑर्डर स्टेटस, दिस ओटीपी कोड 30 मिनट के लिए वैलिड है, और जो मेरा सर्विस स्टेटस है वो देखने के लिए। ठीक है, तो सिंपल यहाँ पे टाइम शो कर रहा है, 1 मिनट के अंदर मेरे को ओटीपी को डालना पड़ेगा। तो सब कुछ मैंने डाल दिया, उसके बाद सबमिट कर देता हूँ। ठीक है, उसके बाद क्या दिखाता है आप लोगों को दिखाता हूँ। और दोस्तों देख सकते हैं मेरा मोबाइल नंबर जो Redmi 3S इसका मॉडल यहाँ पे शो कर रहा है, और ऑर्डर स्टेटस मतलब कैंसिल हो चुका है यहाँ पे शो कर रहा है। और सर्विसिंग सेंटर जो नंबर है तो वो यहाँ पे शो कर रहा है। उसके बाद सर्विस टाइप SWAP प्रोडक्ट, इस तरह से इसका प्रॉब्लम हुआ था सर्विसिंग सेंटर का, ये वाला नंबर है, इसका IMI नंबर ये है, और ऑर्डर रिसीव कब हुआ था, और सर्विस ऑर्डर का जो उन लोगों का जो ऑर्डर नंबर जो आपको रिसीव कब मिला है वो यहाँ पे शो कर रहा है। तो सब कुछ यहाँ पे बहुत ही आसान तरीके से शो कर रहा है। तो इस तरह से आप ऑनलाइन जाके चेक कर सकते हैं आपका एमआई सर्विसिंग सेंटर पर जो सेट पड़ा हुआ है उसका स्टेटस क्या है। तो ये तो थोड़ा सा छोटा सा दोस्तों आप सभी के लिए जो एमआई वालों ने इंडिया यूजर Xiaomi यूजर के लिए लॉन्च किया है। तो उम्मीद है आप लोग आज का जो मेरा वीडियो था अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो जरूर दोस्तों लाइक कमेंट दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना, ताकि उनको भी इस तरह का टिप्स टिक्स पता चले। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों जरूर सब्सक्राइब कर लेना, और कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है तो कमेंट सेक्शन में बताना, मैं आप लोगों को जरूर हेल्प करूंगा। थैंक यू दोस्तों।